भारतीय क्रिकेटर जो दबा के मीट खाते हैं। नंबर 3, ऋषभ पंत। पंत का नाम आते ही पहले उनकी बैटिंग याद आती है, लेकिन खाने के मामले में भी वो कम नहीं है। पंत साहब को चिकन और मटन खाना बहुत पसंद है। उनका कहना है कि मीट खाने से उन्हें एनर्जी मिलती है और वो मैदान में बेहतर परफॉर्म कर पाते हैं। नंबर 2, रोहित शर्मा, जिन्हें हम हिटमैन के नाम से जानते हैं। वो भी नॉनवेज के शौकीन हैं। मुंबई की वड़ा पाव जितनी मशहूर है, उतना ही रोहित का चिकन टिक्का प्रेम भी है। वो अक्सर अपनी टीम के साथ डिनर में सी फूड और चिकन और भेज में दाल चावल को प्राथमिकता देते हैं। नंबर 1, MS धोनी। कैप्टन कूल का मटन करी के लिए प्रेम सबको पता है। धोनी अपनी बाइक ट्रिप्स में भी लोकल नॉनवेज डिशेस ट्राई करना पसंद करते हैं और उन्होंने एक इंटरव्यू में बताया था कि उनका फेवरेट डिश है बटर चिकन। आपका फेवरेट डिश क्या